लालची शेर की कहानी। गर्मी का दिन था। जंगल में एक शेर को बहुत ज़ोरों से भूख लगी थी, इसलिए वो इधर उधर खाने की तलाश करने लगा और कुछ देर ढूंढने के बाद उसे एक खरगोश मिला, पर उसने उसे छोड़ दिया। उसने कहा, ये तो बहुत छोटा है, मेरा क्या ही पेट भरेगा इससे। फिर कुछ देर ढूंढने के बाद उसे रास्ते में एक हिरन मिला। उसने उसका पीछा किया, लेकिन वह बहुत सारा खाना चाहता था, तो इस कारण उसने हिरन को भी छोड़ दिया। अब कुछ देर और आगे जाने के बाद उसे खाने के लिए कुछ भी नहीं मिला, तो उसे खरगोश की याद आई। काश मैं उसी खरगोश को खा लेता। ना उसे खाया और ना ही हिरन को मैंने खाया। अब तो मुझे कुछ देर भूखा ही रहना पड़ेगा। शायद वो कुछ दिनों में बदल जाएंगे। तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि ज़्यादा लोभ नहीं करना चाहिए, ये फलदायक नहीं होता। बच्चों, इसी तरह की मोरल स्टोरी देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें।